अरे भाई साहब एक पैंट शर्ट दिखाना। अरे बेटे वहाँ क्या कर रहे हो? लेकिन एक सेकंड। अरे बेटे तू यहाँ क्या कर रहा है? अरे पापा ये कैसा लग रहा है? अरे वो लेडीज कपड़े हैं, उसे क्यों पहन रहा है? अरे कहाँ चला गया? अरे तू ऊपर ही क्या कर रहा है? नीचे शोरूम पे कपड़े खरीदना है। अरे पापा वहाँ क्या कर रहे हो? देखो आगे पेंट। रुको जरा। कपड़े भी नहीं खरीदे और भाग गया।